सर्दी, जुकाम और नाक बंद होने की समस्या का ये है अचूक उपाय। पहला प्रयोग है गर्म दूध में 1 से 2 ग्राम पिसी सौंठ मिलाकर अथवा तुलसी के पत्ते का 2 से 10 मिलीलीटर रस एवं अदरक के 2 से 20 मिलीलीटर रस में 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2-3 बार लेने से सर्दी में लाभ होता है। दूसरा प्रयोग है 5 से 10 ग्राम पुराना गुड़ एवं 2 से 10 ग्राम अदरक मिलाकर खाने से अथवा आधी कटोरी दूध में 2 से 10 ग्राम काली मिर्च और 1 से 5 ग्राम हल्दी उबालकर देने से सर्दी में लाभ होता है। तीसरा प्रयोग है शरीर ठंडा होने पर बिना छिलके के भुने चने का पाउडर एवं सौंठ का पाउडर सूखा सूखा घिसने पर शरीर में गर्मी आती है। चौथा प्रयोग है नींबू का रस गर्म पानी में मिलाकर रात को सोते समय पीने से सर्दी मिटती है। पांचवा प्रयोग है रात के समय नित्य सरसों का तेल या गाय के घी को गुनगुना गर्म करके नाक द्वारा 1-2 बूंद लेने से नजला जुकाम नहीं होता है व मस्तिष्क स्वस्थ रहता है। छठा प्रयोग है बड़ के कोमल पत्तों को छाया में सुखाकर कूट कर पीस ले, आधा लीटर पानी में 1 चम्मच चूर्ण डालकर काढ़ा बनाएं। जब चौथाई पानी शेष बचे तब उतारकर छान ले और पिसी मिश्री मिलाकर कुनकुना करके पिएं। यह प्रयोग दिमागी शक्ति बढ़ाता है व नजले जुकाम में भी लाभदायक है। सातवां प्रयोग है सर्दी के कारण होता सिरदर्द, छाती का दर्द एवं बेचैनी में सौंठ के पाउडर को पानी में डालकर गर्म करके पीड़ा वाले स्थान पर थोड़ा लेप करें। सौंठ की डली डालकर उबाला गया पानी पिएं। सौंठ का चूर्ण शहद में मिलाकर थोड़ा थोड़ा रोज चाटे। भोजन में मूंग, बाजरी, मेथी एवं लहसुन का प्रयोग करें, इससे भी सर्दी मिटती है। आठवां प्रयोग है पुदीने का ताज़ा रस, कफ सर्दी में लाभप्रद है।